अस्सलामुअलैकुम साथियों, यहाँ पर मैं आपके सामने एक नई होम रेमेडी के साथ हाजिर हूँ। इस रेमेडी में मैंने आज आपके लिए बनाई है जिंजर कैंडी, विंटर जिंजर कैंडी, यानी उन लोगों के लिए जिनको खांसी, गले की खिचखिच बहुत ज़्यादा परेशान करती है। सर्दी आते साथ ही ये मसाइल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ये खांसी को, गले की खिचखिच को इस तरह से दूर भगाएंगी जैसे आपको कभी खांसी थी ही नहीं। ये रेमेडी की तरफ के इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। सबसे पहले मैंने ली है 4 चम्मच चीनी है मेरे पास, और ये 4 से 5 इलायची ली है मैंने, और ये अदरक का पीस है, और 1 चम्मच शहद। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि अदरक जो है इसको साफ़ कर लेते हैं। चाहें तो सिलबट्टे पर इसको आप पीस लें, नहीं तो बीटर में या ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डाल के। जिंजर को मैंने ग्राइंड कर लिया है, अदरक को इसको उसी बर्तन में स्टीम कर लेते हैं जिसमें हमने इसको पकाना है। अदरक का रस तो हमने निकाल लिया है, अब इसमें बाकी चीज़ें शामिल करते हैं। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे अपना हनी। 1 स्पून मैंने शहद लिया है, वो इसके अंदर शामिल कर लेंगे। इसके बाद दूसरी चीज़ थी मेरे पास चीनी, ये भी इसमें शामिल कर लेती हूँ। चीनी के बाद ये है मेरे पास सब्ज़ इलायची, ये भी ऑप्शनल है। अगर आप चाहें तो इसके जो सीड्स हैं इनको निकाल के थोड़ा सा इनको भी पीस लें और पीस के शामिल करें तो वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो इसको भी मैं भी पीस के इसके अंदर शामिल कर लेती हूँ। मैंने भी सीड्स जो है वो निकाल लिए सब्ज़ इलायची में से और इनके छोटे छोटे पीस कर लिए। अगर आप इसको टोटली ग्राइंड करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर लें, या इसको थोड़े अगर दानेदार है ये तो इलायची जो है ये कैंडी के अंदर, इलायची को मैंने पीस लिया। अब ये भी मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी। मैंने इसको चूल्हे पर रख दिया है, अब इसको हल्की आंच पर हम पकाएंगे। आपने कोशिश करनी है कि चम्मच जो है वो मुसलसल आप चलाते जाएं ताकि इसके अंदर चीनी जो है वो भी अच्छी से मिक्स हो जाए। इसको हम इतना पकाएंगे कि ये बबल्स बनना शुरू हो जाए। पहले इसे अच्छा सा बॉयल हो, और इसके अंदर मैंने चीनी और शहद डाला है, उसको हल्की आंच पर इतना पकाएंगे कि जो चीनी है वो उसका कैरमल सा बनना शुरू हो जाए, बनना शुरू हो गए। ये बस तकरीबन ये तैयार होने के करीब है। जब ये तैयार होती है तो हम इसको उतारते हैं। तो उतारने के लिए ये प्लेट रखी है, इस प्लेट को हम क्या करेंगे, ऑयल से हल्का सा ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारी टॉफ़ीज़ जो हैं, कैंडीज़ जो हैं, ये हमारी इसके साथ चिपके ना। और उसके बाद इसको काट लिया। आइए इसको अब निकालते हैं प्लेट में। प्लेट को मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। तो अब हम इस ये देखें ये कितना अच्छा सा ये कैंडी हमारी तैयार है। अब देखिए इसके देखने में ज़रा लुक जो है वो भी अच्छी बने, तो इसके लिए इसको, लेकिन ये कि इसको ज़रा रूम टेम्परेचर पे ये आएगा तो फिर, और बहुत ज़्यादा ठंडा होने पर भी नहीं इसको बर्दाश्त कर लें। कैंडी मेरी तैयार है। देखिए अब इनको बर्तन में निकालते हैं। इसे आप खाएंगे थोड़ा टाइम लगा के, ये आपके गले को जो है वो सुकून देगा। गले की खारिश, गले की खांसी जो है उसको दूर करने में आपकी काफ़ी हद तक मदद करेगा। अगर आपको मेरी ये रेमेडी अच्छी लगे तो मेरी रेमेडी को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।